सुजुकी स्विफ्ट है, 2010-11 मॉडल है। इसमें ड्राइवर को या कस्टमर को रफ आइडल का इशू आ रहा था और ओकेजनली गाड़ी मिस फायर का रिपोर्ट कर रहे थे। और जब इसके लाइव स्ट्रीम डाटा देखा गया तो हाईलीन कंडीशन थी, जबकि कोई डीटीसी गाड़ी के ऊपर नहीं था। तो सबसे पहले इसका जो लाइव स्ट्रीम डाटा है वो आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। ये डाटा वैल्यूज़ आइडल आरपीएम पे रिकॉर्ड की गई थी। इसमें गाड़ी का फ्यूल सिस्टम क्लोज लूप पे है, जिसका मतलब है गाड़ी ऑक्सीजन सेंसर से फीडबैक ले रही है और फीडबैक लेते हुए गाड़ी प्रॉपर उसका इंजन रन कर रहा है फ्यूल सिस्टम। राइट नाउ इसका रेडिएटर फ़ैन ऑफ है, फ्यूल पंप ऑन है और फ्यूल कट ऑफ है। मीन के